तो कैसे हैं आप लोग। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटिक कंप्यूटर स्टोर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बिल्ड करने वाले हैं बहुत शानदार परफेक्ट बजट गेमिंग पीसी जो कि है एमडी की तरफ से। तो दोस्तों आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो फुल पीसी है जिसमें एलईडी सीपीयू कीबोर्ड माउस सारी चीज़ें इंक्लूड है। तो दोस्तों मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जो भोपाल मध्य प्रदेश में रहते हैं, उन्होंने मेरे कुछ वीडियोस देखे थे, मुझसे कांटेक्ट किया था कि उनको भी एक गेमिंग पीसी बिल्ड करवाना है उनके बच्चों के लिए। तो उनका बजट था 40,000 रुपये, 40,000 का उनको कंप्लीट पीसी चाहिए था जिसमें सारी चीज़ें इंक्लूड हो, सीपीयू कीबोर्ड माउस एलईडी। और इस पीसी में पबजी और GTA 5 एकदम स्मूथ चलना चाहिए और साथ में उनके डेली वर्क हो जाना चाहिए, जैसे MS ऑफिस चलाना, एक्सेल चलाना या ब्राउजिंग करना, इस तरह के काम उनके होने चाहिए। तो फाइनली ये वाला बिल्ड उनको मैंने करके दिया जिसकी कॉस्ट है 40,000 रुपये, जो कि एक फुल पीसी यहाँ पे हमने बनाया है। परफेक्ट रहेगा इस बजट के अंदर गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, कॉस्ट क्या है। इसके बाद में हम इस पीसी को असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को हम चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट है इस बिल्ड का वो है प्रोसेसर सीपीयू। तो जो सीपीयू हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है AMD की तरफ से आने वाला R3 3200G। AMD का Ryzen 3 3200G हमने सीपीयू इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि एक बजट गेमिंग प्रोसेसर रहता है AMD की तरफ से। 4 कोर 4 थ्रेड्स में आता है और 2 GB वेगा ग्राफिक्स के साथ में आता है। इसमें वेगा 8 ग्राफिक्स रहता है, तो बहुत शानदार रहता है बजट गेमर्स के लिए। अगर आपको ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगा रहा है तो आप ये वाला सीपीयू इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत शानदार परफॉर्म करता है गेमिंग और एडिटिंग में। तो यहाँ पर जो सीपीयू हमने इस्तेमाल किया इसकी कॉस्ट है 8,300 रुपये, 8,300 में आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला A320MH। ये वाला बोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि एक एंटी लेवल का A320 चिपसेट का मदरबोर्ड रहता है राइजन के प्रोसेसर के लिए। बजट गेमिंग पीसीज के लिए एकदम ये परफेक्ट रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने 2200G लिया है, 3200G लिया है या 3400G और 2400G जैसे प्रोसेसर लिए हैं तो आप इस तरह के बोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार परफॉर्म करते हैं इन सीपीयूज के साथ में। तो यहाँ पर जो बोर्ड हमने इस्तेमाल किया इसकी कॉस्ट है 4,500 रुपये, 4500 में आपको मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो है कॉर्सर की तरफ से आने वाली 8 GB की 3000 मेगाहर्ट्ज की सिंगल स्टिक रैम हमने यहाँ पे इस्तेमाल की है, जो कि सफिशिएंट रहेगी इस बिल्ड के लिए। बजट गेमिंग पीसीज के लिए 8 GB रैम सफिशिएंट रहती है। तो यहाँ पे जो रैम हमने इस्तेमाल की है उसकी कॉस्ट है 3750, 3750 में आपको ये मिल जाती है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है SSD। तो जो SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है WD की तरफ से आने वाली 120 GB की 120 GB की। ये M2 SSD हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की, जो कि सफिशिएंट रहेगी, बढ़िया परफॉर्म करेगी एडिटिंग में और गेमिंग में। तो दोस्तों मैंने पहले भी आपको बताया जब भी आप पीसी बिल्ड करते हैं तो SSD का इस्तेमाल जरूर करें। SSD लगाने से हमारा सिस्टम बूस्टअप हो जाता है, काफ़ी अच्छी स्पीड हमें मिलती है गेमिंग में और एडिटिंग में। तो यहाँ पे जो SSD हमने इस्तेमाल की है उसकी कॉस्ट है 2,500 रुपये, 2,500 में SSD आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है हमेशा की तरह सीगेट की तरफ से आने वाली बरकुड़ा ग्रीन 1000 GB की 1 TB की 7200 RPM की ये वाली हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है। तो बहुत बढ़िया रहेगी, 7200 RPM की, बहुत अच्छे से परफॉर्म करेगी एडिटिंग में और गेमिंग में। तो यहाँ पे जो हार्ड डिस्क हमने यूज़ की है उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये, 3,500 में ये हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है पावर सप्लाई SMP। तो जो SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो थर्मल टेक की तरफ से आने वाला 450 वोल्ट का 450 वोल्ट का ये वाला SMP हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि बजट गेमिंग पीसीज के लिए एकदम परफेक्ट रहता है। बहुत कम बजट में आपको ये मिल जाता है। तो यहाँ पर जो SMP हमने इस्तेमाल किया इसकी कॉस्ट है 2750, 2,750 में आपको ये मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक कैबिनेट। तो जो कैबिनेट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है एरोकूल की तरफ से आने वाला साइक्लोन। एक बजट गेमिंग केस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया, जो कि साइड से ट्रांसपेरेंट रहता है, साइड में इसमें टेम्पर्ड ग्लास रहता है और आगे इसमें एक स्ट्रिप रहती है जो कि 8GB रहती है और इसमें एक स्विच भी रहता है। तो इस स्विच से आप इसमें 8GB मोड को चेंज कर सकते हैं। तो बहुत शानदार हमने यहाँ पे एक बजट गेमिंग केस इस्तेमाल किया जिसकी कॉस्ट है 3,250 रुपये, 3,250 में आपको ये मिल जाता है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट बिल्ड का वो है LED मॉनिटर। तो जो LED हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो सैमसंग की तरफ से आने वाला 22 इंच का 22 इंच का फुल HD IPS पैनल में साथ में बॉर्डरलेस हमने एक बहुत ही शानदार यहाँ पे गेमिंग LED इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जिसका रिफ्रेश रेट 75 रहता है। तो ये जो LED बहुत शानदार रहता है, इसका लुक भी एकदम परफेक्ट रहता है, देखने में बहुत ये शानदार लगता है। तो यहाँ पे जो हमने LED इस्तेमाल की है उसकी कॉस्ट है 8,500 रुपये, 8,500 में ये मॉनिटर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है कीबोर्ड माउस। तो जो कीबोर्ड माउस हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो लॉजिटेक की तरफ से आने वाला USB वायर ये वाला बंडल हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जिसकी कॉस्ट है 1,000 रुपये, 1000 में ये कीबोर्ड माउस का बंडल आपको मिल जाता है।
तो दोस्तों जैसे कि हमने देख लिया है कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या है, फीचर क्या है, कॉस्ट क्या है। तो आइए अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और देखते हैं कि असेंबल करने के बाद ये कैसा दिख रहा है, इसका लुक कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। इसके बाद में हम इस पर कुछ गेम प्ले करके इसके बेंचमार्क को चेक करेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया है, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया है। असेंबल करने के बाद बहुत शानदार लग रहा है, बहुत बढ़िया लुक दे रहा है। एक बहुत ही शानदार यहाँ पे RGB केबलेट हमने इस्तेमाल किया, जिसमें साइड में टेम्पर्ड ग्लास भी होता है। तो बहुत बढ़िया बजट गेमिंग केस यहाँ पे इस्तेमाल कर लिया, जिसकी वजह से इस पीसी का लुक बहुत शानदार आ रहा है। अगर कंपोनेंट की बात करते हैं तो हमने सारे के सारे कंपोनेंट इसमें बहुत अच्छे इस्तेमाल किए हैं। भले ही हमने यहाँ पे एक बजट गेमिंग पीसी बनाया, लेकिन हमने किसी भी पार्ट में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। बहुत शानदार यहाँ पे पीसी एक बना है। वहीं अगर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो बहुत शानदार परफॉर्म कर रहा है गेमिंग और एडिटिंग में। हमने इस पर कुछ गेम प्ले करके देख ली तो बहुत अच्छे हमें FPS मिल रहे हैं। बहुत शानदार परफॉर्म करेगा ये गेमिंग में और एडिटिंग में। तो दोस्तों यहाँ पर हमने 8GB रैम इस्तेमाल की है। आप चाहे तो इसके अंदर 8+8 में 16GB रैम इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि बहुत शानदार यहाँ पे रहेगी। कस्टमर ने अभी यहाँ पे 8GB रैम ली है, लेकिन बाद में वो इसमें एक और 8GB की रैम एड ऑन कर लेंगे। तो दोस्तों अगर आप भी कोई बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हैं AMD की तरफ से, जिसके लिए आपका बजट अगर 40,000 रुपये है, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जो कि बहुत परफेक्ट रहेगा गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किए उनकी इंडिविजुअल कॉस्ट क्या है और पूरे पीसी की कॉस्ट कितनी होगी। तो जो CPU जो प्रोसेसर हमने लिया उसकी कॉस्ट है 8,300 रुपये। 8300 में ये प्रोसेसर आपको मिल जाता है। जो मदरबोर्ड हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 4,500 रुपये। 4500 में ये बोर्ड आपको मिल जाएगा। जो रैम हमने इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 3750, 3750 में ये रैम आपको मिल जाएगी। जो हार्ड डिस्क हमने यूज़ की उसकी कॉस्ट है 3,500 रुपये। 3500 में हार्ड डिस्क आपको मिल जाएगी। जो SSD हमने लिया उसकी कॉस्ट है 2,500 रुपये। 2500 में SSD आपको मिल जाएगी। जो कैबिनेट हमने लिया उसकी कॉस्ट है 3250, 3250 में कैबिनेट आपको मिल जाएगा। और जो SMPS हमने लिया उसकी कॉस्ट है 2750, 2750 में SMPS आपको मिल जाएगा। जो LED हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 8,500 रुपये। 8500 में LED मॉनिटर आपको मिल जाएगा। और जो कीबोर्ड माउस हमने लिया उसकी कॉस्ट है 1,000 रुपये। 1000 में कीबोर्ड माउस का बंडल आपको मिल जाता है। तो पूरा जो पीसी बनके कंप्लीट हुआ है वो है 38,000 में, 38,000 में पूरा पीसी बनके कंप्लीट हुआ है, जो कि बहुत शानदार है गेमिंग के लिए, एडिटिंग के लिए। यहाँ पे एक बहुत बढ़िया हमने बजट गेमिंग पीसी बनाया है, जो कि बहुत शानदार रहेगा इस बजट के अंदर गेमिंग के लिए और एडिटिंग के लिए। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर परचेस करना चाहते हैं, या फिर अगर आप ये वाला पीसी परचेस करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर आप विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लालघाटी स्क्वायर भोपाल पर। और अगर आप भोपाल में नहीं रहते हैं, भोपाल से बाहर रहते हैं, तो हमसे कांटेक्ट करके किसी भी तरह के पीसी का ऑर्डर हमें दे सकते हैं, जो हम आपके घर पर भेज देंगे 7 दिनों के भीतर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह के वीडियोस भी देखना चाहते हैं पीसी बिल्ड के बारे में, कंप्यूटर के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।